जिसने बॉक्सिंग को सिर्फ मुक्कों का खेल नहीं बल्कि हिम्मत बना दिया। उसका नाम था मोहम्मद अली। अमेरिका के छोटे से शहर लुइविल में पैदा हुआ एक लड़का 12 साल की उम्र में उसकी साइकिल चोरी हो गई। उसने पुलिस से कहा, मैं उस चोर को पीट दूंगा। पुलिस वाले ने जवाब दिया, पहले बॉक्सिंग सीखो। और वहीं से शुरू हुई एक लेजेंड की कहानी। 1960 के ओलंपिक में उसने गोल्ड मेडल जीता, पर असली इम्तिहान तब आया जब उसने अमेरिकी सरकार का कहना मानने से इनकार कर दिया। उसने कहा, मैं किसी और के खिलाफ जंग नहीं लड़ूंगा, मेरी जंग अपने हक के लिए है। इस कारण उसे बॉक्सिंग से बैन कर दिया गया। पर अली झुका नहीं। 1974 में पूरी दुनिया ने देखा कैसे उसने जॉर्ज फोरमैन जैसे दानव को हरा कर दिखाया कि अगर दिल में आग हो तो कोई भी ताकत तुम्हें रोक नहीं सकती।